परमेश्वर का धन्यवाद हो। थैंक्स बी टू द लॉर्ड कि आज का दिन उसने हमें जीवित रखा है। That has kept us alive today। और हम देखते हैं कि हम हर एक दिन हम परमेश्वर के अंदर जीना चाहते हैं। We see that all of us desire to live with God every day। और हम देखते हैं कि रोमन्स में पॉलस भी कहता है कि मैं भी परमेश्वर से प्रेम करता हूँ पूरे दिन से। We read in the book of Romans that the apostle Paul says, "I love the Lord with all my heart." But हमें एक चीज हम नोटिस करते हैं अगर जब पढ़ेंगे। But we notice one thing when we read it, कि वो पूरे दिल से प्रेम करने के बाद भी वो परमेश्वर की इच्छा के अनुसार नहीं चल पा रहा था। That even though he loved the Lord with all of his heart, he was still not able to walk according to his will completely. वो struggle कर रहा था। He was struggling. और fight कर रहा था। He was fighting. फिर भी हार रहा था। But he was still defeated. But आगे हम देखते हैं वचन में। But today we see in the words. वो इस तरह बताता है। That he says. कि परमेश्वर ने मुझे उसके आत्मा के द्वारा विजय दिलाया। That through the holy power of the Holy Spirit, God has given me victory. तो हम देखते हैं कि हम परमेश्वर का आत्मा हमको बहुत नीड है। So we see the need of the Holy Spirit in our life. लेकिन कभी-कभी हम उसको वैल्यू नहीं करते। But we still sometimes don't value it. कितने बार हम वैल्यू नहीं करते? Many a times we don't value it. तो इसलिए हमको पवित्र आत्मा मिलता नहीं है। That is the reason why we don't get filled with the Holy Spirit. जब मैं खुद अपने लाइफ के अंदर देखा। So the same thing I saw in my own life. कितने बार मैं खुद अपना स्ट्रेंथ यूज किया। So many times I depend on my own strength. हम देखते हैं कि जब यीशु मसीह जब चेले को छोड़कर चला गया। We see that when the Lord Jesus left his disciples and went away. और उसके चेले ने सोचा अभी सब कुछ खत्म हो गया। And his disciples thought that everything is now over. But यीशु मसीह ने चेले को बोल के गया था। But the Lord Jesus told his disciples. कि पवित्र आत्मा के लिए वेट करना। That you have to wait for the Holy Spirit. हम देखते हैं कि वहाँ पर पत्रस जब ट्रिब्यूलेशन आया था तो पत्रस वहाँ से भाग गया। We see that when the time of trial came, Peter ran away. और उसी टाइम हम देखते हैं कि प्रेरितों के काम में थोड़े दिन के बाद फिर वो पवित्र आत्मा से भर गया। But then we see that in the book of Acts, he gets filled with the Holy Spirit. और उसको एक पावर मिला। And he gets a power. और वो खड़ा होकर उसने डे ऑफ पेंटेकोस्ट दिन प्रीच किया। And he was able to stand boldly and preach on the day of Pentecost. 5,000 लोग मन फिराए। And 5,000 people got converted. So इसी तरह हमको हमेशा पवित्र आत्मा की जरूरत है। That is why all of us need to be filled with the Holy Spirit. और अपना बल अपना ताकत सब जी नहीं सकते मसीह के अंदर। Because we cannot live by our own strength in this Christian life. कल कुछ शाम का टाइम yesterday in the evening विरार में in विरार देखा कि लाइट चला गया था। The electricity had gone away पूरा कुछ 9:25 से लेकर रात को 3 बजे तक। So from around 9:25 to 3 in the morning there was no electricity. So हम थोड़ा ये कह रहे थे कि यार इतना पसीना है, मच्छर काट रहे हैं, लाइट नहीं, कुछ नहीं, परेशान हो गए थे। So we were a bit discomforted because there was no electricity, it was quite hot, there were a lot of mosquitoes around. तो परमेश्वर ने कुछ ना कुछ सिखाया था हर एक चीज से। But the Lord always teaches us something or the other through different situations. और वो लाइट नहीं था, हम स्ट्रगल कर रहे थे, मच्छर काट रहे इधर उधर। And we were in our struggles because the mosquitoes were biting us. There was no electricity. Fan है लेकिन घूम रहा नहीं है क्योंकि electricity नहीं है. We had a fan but it was not working as there was no electricity. अभी हम यहाँ पर भी देखे. Now even here. कुछ time के लिए light नहीं था. If there was no electricity in some time. Projector है. The projector was there. Mic है. Mic was there. और fan भी है. Fan was also there. काम नहीं कर रहे. But none of them were working. तो देखते हैं कि वहाँ पर light नहीं है, कुछ power नहीं है. The reason is there is no power behind these things. जब पवित्र आत्मा आएगा बाइबल में लिखा है। So in the same way when the Holy Spirit comes into our life, तुम्हारे पर तुम सामर्थ पाओगे। You will find the ability. तो इसी तरह हमको हमेशा हमको पवित्र आत्मा से भरना है। That's why we have to always be filled with the Holy Spirit. और ये परमेश्वर सभी को नहीं देता। But the Lord doesn't give His Holy Spirit to everyone. एक desire चाहिए। He sees that if you have a desire for it every day, a desire for it every day, तो तभी हमको मिलेगा। Only then will you get it. और पवित्र आत्मा हम क्या करते हैं एक्चुअली हम देखते हैं। So what does the Holy Spirit do? Let's see. James chapter. James, याकूब. चार. Chapter 4. Verse 5. वाक्य 5, verse 5. क्या तुम यह समझते हो कि पवित्र शास्त्र व्यर्थ करता है? जिस आत्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है, क्या वह ऐसी लालसा करता है जिसका प्रतिफल दाह हो? ओके। वह तो और भी अनुग्रह देता है। इसका यहाँ लिखा है, परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है पर दीनों पर अनुग्रह करता है। अब आप देखते हैं कि He gives us more and more strength to stand against such evil desire. ऐसे स्क्रिप्चर से हम देखते हैं कि परमेश्वर का आत्मा हमको
जैसे कि मैंने बताया कि हमको पावर मिलता है. So we see here that the Holy Spirit comes and gives us power. Power इसलिए नहीं कि हम अपने वाइफ से झगड़ा करें. Not so that we can have fights with different people. अपना ऑफिस में. In our office or wherever. लेकिन पावर हमको मिलता है कि हमको शैतान के सामना कर सकें. But power so that we can face the devil. जब इसलिए हमको पावर मिलता है. That is the reason why we get this power. इसलिए हमको पावर मिलता है कि हम पाप से विजय पाए. Power so that we can have victory over sin. इसलिए हमको पावर मिलता है परमेश्वर evil desire से हमको fight करने के लिए ताकत देता है. We get power so that we can fight the evil desires within. ताकि हर एक पाप से हम विजय पा सके. So that we can have victory over every sin. मैं पॉलस के जीवन में जब देख रहा था. So when I was looking at the life of the apostle Paul. वो पूरे दिल से प्रेम करता है परमेश्वर को. He was loving the Lord with all his heart. उसके नियम को. And his law. लेकिन वो पूरा नहीं कर पा रहा था. But he was still not able to abide by. यहाँ पर सभी भाई बहन बैठे. Even here we have so many brothers and sisters. हो सकते हैं हम पूरे दिल से प्रेम करते हैं. It is possible that all of us love the Lord with all our heart. और struggle कर रहे हैं हम अपने life में. And we are also struggling at the same time in our Christian life. But हम उसको नहीं चल पा रहे. But we are still not able to live by. फिर भी हम discouraged. And we get discouraged. और कभी-कभी हम गुस्सा कर देते हैं. And we get angry. और कुछ पाप कर देते हैं. And then we go and sin. हो सकता है झूठ भी बोलते रहेंगे. We may even lie. तो इसलिए हम क्यों बताएं क्योंकि हमको पवित्र आत्मा नहीं है. Why is it so? Because we are not filled with the Holy Spirit. हमको लगता है कि हम अपने इच्छे से चल पाएंगे. We think we can live by our own strength. पर हम देखते हैं कि चेले लोग अपने इवन साढ़े तीन साल यीशु मसीह के साथ रहने के बाद भी. But we see that the disciples, even though they lived with the Lord Jesus for 3.5 years, but वो डरपोक थे. They were still fearful. और जब भी कुछ हो गया तो भाग गए थे यीशु को छोड़ के अकेला. And if something went wrong, they left the Lord Jesus and ran away. देखते हैं कि प्रेरितों के काम में. प्रेरितों के काम. So we see this in the book of Acts. वहाँ पर पवित्र आत्मा से भर गए. They were filled with the Holy Spirit. तो इसलिए हमको यंग जनरेशन या हम सभी को पवित्र आत्मा का बहुत जरूरत है इस टाइम पे. That's why it's important for each one of us, even the young generation, to be filled with the Holy Spirit. मैं सच कहता हूँ. I tell the truth. कि हम परमेश्वर का आत्मा के अनुसार जीगा हमारा लाइफ हर एक दिन प्रतिदिन प्रति हर प्रति सेकंड एकदम जॉयफुल जाएगा. That if you live with the Holy Spirit, filled with the Holy Spirit, every day, every hour, every minute will be full of joy. मैंने वो एक्सपीरियंस किया है. I have experienced that. जब हम कुछ अपना मनमानी से करते हैं. But when we do things according to our own will, वो अनॉइंटिंग वो आत्मा निकल जाता है. At that time we lose the anointing of the Holy Spirit. और हम अपने मर्जी से जीना चालू करते हैं. And we start living according to our desires. फिर struggling करते हैं. Then we start struggling. फिर हम discouraged होते हैं. We get discouraged. फिर शैतान को मौका मिलता है कि हम परमेश्वर से दूर हो जाए. And then the devil gets an opportunity to draw us away from the Lord. तो इसलिए हमको हर एक दिन हर एक प्रतिदिन हमको परमेश्वर का आत्मा से भरना बहुत जरूरी है. That's why it's important that every single day of our lives we live filled with the Holy Spirit. और मैं हमेशा यही long करता हूँ परमेश्वर मुझे इतना आत्मा से भर. And this is the longing of my heart that the Lord fill me with this Holy Spirit. मुझे पता है कितना चीजों से मैं कुछ struggle कर रहा था. And I know how many things I was struggling with. और जब मैंने first time यहाँ पर church में आया तो मुझे डर लग रहा था कि सबको English आता है मेरे को नहीं आता है. And when I first came to this church, I was really nervous. I was like, I don't know English, whereas everyone else knows it. तो परमेश्वर मुझे आत्मा से भरा. But the Lord filled me with this Holy Spirit. और उसने बोला. And He told me. तू ये लोगों के लिए आता है? Are you coming here for these people? मेरा जब मेरे को मालूम पड़ा मेरा मोटिव क्या है कि मैं लोगों के लिए नहीं आता है लॉर्ड मैं आपके लिए आता हूँ तो परमेश्वर बोला तुम मेरे लिए आते हो तो फिर मेरे लिए खाली. एट दैट टाइम आई एग्जामिन्ड माय मोटिव लॉर्ड आई एम नॉट कमिंग फॉर दिस पीपल आई एम कमिंग ओनली फॉर यू. उनके बारे में सोच मत. सो द लॉर्ड टोल्ड मी देन यू डोंट वरी अबाउट देम. उनको इंग्लिश आने दे या तेरे को इंग्लिश आने दे मत आने दे. वेदर यू नो इंग्लिश ऑर नॉट बट तेरा पर्सनल रिलेशन यीशु के साथ रहना चाहिए. योर पर्सनल रिलेशनशिप विद द लॉर्ड दैट शुड बी देयर. और हर एक अपना जीवन प्रतिदिन अपना हृदय में अपना पर्सनल लाइफ के अंदर हम अपने आप को डिवोटेड करना चाहिए. एंड दैट इन योर पर्सनल लाइफ एवरी डे ऑफ योर लाइफ यू शुड बी डिवोटेड टू मी. परमेश्वर चाहते हैं कि हम सभी को हमसे ज्यादा उसको बहुत इच्छा है कि हम पवित्र आत्मा से भरे. एंड द लॉर्ड वांट्स अस इन फैक्ट ही वांट्स इट मोर देन अस दैट वी शुड बी फिल्ड विद दिस होली स्पिरिट. इसलिए हमको मैं ये डिजायर करता हूँ कि रोज प्रतिदिन परमेश्वर मुझे आत्मा से भर ताकि मैं पाप से विजय पाऊँ और मुझे पावर मिले प्रतिदिन ताकि मैं शैतान का सामना कर सकूँ. दैट इज व्हाई आई हैव दिस डिजायर इन माय हार्ट दैट द लॉर्ड फिल मी विद दिस होली स्पिरिट सो दैट आई कैन फेस द डेविल एंड ओवरकम सिन इन माय लाइफ एवरी डे.